सोचो, एक खतरनाक जेल, सख्त पहरेदार और एक कैदी जिसके पास भागने के लिए सिर्फ 10 दिन है। शुरू होता है 10 डेज जेल एस्केप चैलेंज। डे 1। भागना अभी शुरू नहीं हुआ है। कंकाल पहले जेल का हर कोना देखता है। गार्ड कब आते हैं, दीवार कहाँ कमजोर है और कहाँ से रास्ता बन सकता है। असली भागना दिमाग से शुरू होता है। डे 3। अब खेल सच में शुरू होता है। एक छोटे से चम्मच से बिस्तर के नीचे सुरंग खोदना शुरू। हर आवाज खतरा है और हर मुट्ठी मिट्टी छुपानी पड़ेगी। डे 6। सुरंग अब गहरी हो चुकी है, लेकिन खतरा भी उतना ही बड़ा है। अगर गार्ड को जरा भी शक हुआ तो पूरा प्लान यहीं खत्म हो सकता है। डे 10। आखिरी रात। सुरंग जेल की दीवार तक पहुंच चुकी है। बाहर आजादी है,